सब गाइस, तो आज हम कर ले मेरे लोन। तो चलो, कुछ ज़्यादा दिन हो गया भाई लोन करके। चलो भाई आ जाओ। नो इंटरनेट, नो ओए, नो इंटरनेट प्रैंक है क्या? पता था भाई। यूट्यूबर के साथ पंगा पड़ेगा महंगा। चलो, न्यू इंटरनेट प्रैंक वाला किधर है? आजा। क्या अबे कितना घुमाता है रे? गलती होगी। भाई यार एड मार दिया। चलो भाई, अपन के साथ ही इंटरनेट प्रैंक करने वाला। भाई इस वीडियो का लाइक है मैं 50 के लाइक, मतलब 50 लाइक। चलो अबे इस साल के पहले हमको पहुंचना है 100 के सब्सक्राइबर्स पे, तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना जो नहीं चैनल पे नए हैं। ओ भाई, ओ भाई, भाई हेड पड़ा था ना बे यार। 90 चलो बम लेंगे ये अब तोड़ेंगे इसको। भाई करण भाई बोल रहे है यार, वी बैच प्लेयर है वो भी। चलो भाई, कितना गंदी इंटरनेट है यार। देख रहे हो, देख रहे हो? आपके लिए तो प्लीज लाइक और सब्सक्राइब करें। 100 के सब्सक्राइबर्स पे अपन करेंगे फेस्टिवल। म्यूजिक से खत्म यार, कितना नोबड़ा था यार, यूज इसे खत्म गया। आजकल बारिश की वजह से इंटरनेट थोड़ा स्लो हो गया। अब चलो, अब लगेगा 1 टैप के ऊपर 1 टैप। आजा भाई नमला, अबे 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 क्या करे, क्या करे, क्या
अबे आ करता क्या ग्लू वॉल क्या तो चलो विक्ट्री हो गया भाई। आ करता क्या हो, चलो भाई कंटेंट मिल गया हैकर के साथ लोन। आज के वीडियो के लिए बस इतना ही। प्लीज़ लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब। तो चलो भाई।